और यहाँ पे का नज़ारा कुछ ऐसा दिख रहा, मस्त हो रखा। जब से पेड़ लगा ना यहाँ पे छाया पड़ती, हल्की धूप भी रहती है। ये देखो मैंने क्या बोलते हैं उसको, फर्टिलाइज़र जो भी बोलते हैं वो डाला और बहुत अच्छे हो गए फूल गमले में। इसमें भी चावल का फर्टिलाइज़र डाला मैंने जो किचन में निकलता हमारा। और इसमें है हमारे ये आंकड़े का पेड़ के पौधे इतने सारे उग रखे हैं, सारे बो रखे मैंने। जिसको चाहिए आ जाना लेने के लिए।